मैडम मुझे छिक्का की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम सी। अच्छा। तो स्नीजिंग बहुत ज़्यादा डेली तकरीबन 10-20 बार घट्टो घट्ट एक दिन च हो जाती सी। अच्छा जी। ये तकरीबन प्रॉब्लम मैंने 5-6 सालों से चलती आ रही सी। अच्छा, तो आप उसके लिए अंग्रेजी दवाइयाँ लेते थे? हाँ जी, अंग्रेजी दवाइयां मैं बहुत लत्तियाँ, लेकिन मैंने कोई फर्क नहीं पाया। दवाई लंदा सी, एक दिन ठीक रहता सी, तो उस तो बाद फिर वही हाल सी मेरा। तो अब आप जो है 1 महीना हमसे दवाई ले चुके हैं। हाँ जी। अब आपको कितना आराम लग रहा है? मैडम ये तो एक चमत्कार ही हो गया है मेरे लिए कि तकरीबन मैं 99% मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हाँ। तो एक भी छिक नहीं आई जितनी मैं दवाई लेती है ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ। मैडम मैं तो यही राय दूंगा कि ਜਿਹੜੇ भी अंग्रेजी दवाइयाँ खा रहे ने ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਿਲਣ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਦੇਸੀ ਦਵਾਈ ਆਪਣਾ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਦਵਾਈ ਚਾਲੂ ਕਰਾਉਣ ਆਪਣੀ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਪਏਗਾ। ਬਾਕੀ ਥੈਂਕ ਯੂ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ।